अच्छा जी, आज हम सीखेंगे कि हम कीपैड मोबाइल एमटी के जो से हैं उनका IMEi रिपेयर कैसे करेंगे। सबसे पहले हम मेरेकल थंडर को ओपन करेंगे, लॉगिन करेंगे जी। ओपन हो गया है। यहाँ पर जो रिपेयर का ऑप्शन है दब जाएंगे। सबसे पहले एमटी के, फिर रिपेयर के ऑप्शन में, फिर IMEi स्विच ऑफ में। स्विच ऑन पे भी कर सकते हैं, लेकिन स्विच ऑफ वाला जो है वो सबके लिए बेहतर है। यहाँ पे हम IMEi जो सा है इसका ओरिजिनल IMEi वही लगाना है, कोई दूसरा IMEi नहीं लगाना। कोई भी फ़ोन है इसका ओरिजिनल ही लगाना है, कोई दूसरा नहीं लगाना। ये लगा कर अब हम इसको स्टार्ट करेंगे और मोबाइल को केबल के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसकी टेंशन नहीं लेनी, पे कर देना इसको। ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो IMEi वो रिपेयर हो रहा है।